तो दोस्तों आज मुझे एक नया पार्सल रिसीव हुआ है जिसे मैंने मीशो से मंगाया है और ये ड्रेस है एक 763 रुपये कुछ का है। तो मुझे पिक में तो अच्छी लग रही थी, लेकिन जब मैंने खोल के देखा तो बहुत ही रद्दी है, मतलब बेकार है। तो ये क्या बोलते हैं, सुकड़न सुकड़न जैसा है और पहनने में भी उतना ख़ास नहीं दिख रहा है। और जो मटेरियल है वो टेरिकाट टाइप का है, जैसे चुभने वाला है। तो मटेरियल टेरिकाट है, बहुत ही बेकार है। तो मैं बहुत ही डिसअपॉइंट हुई इस ड्रेस से। अब पहनने में देख सकते हैं कि जो सुकड़न सुकड़न है, प्रेस व्रेस करके प्रॉपर दिया नहीं गया है। तो मेरे लिए टोटली पैसा